हेलो डियर व्यूअर्स, वेलकम बैक टू आवर आनंदम ब्लॉग्स। आज मैं ब्लॉग बना रही हूँ हमारे स्कूल का। आज चिल्ड्रंस डे है। सबसे पहले जितने भी बच्चे हैं सभी को हैप्पी चिल्ड्रंस डे आनंदम ब्लॉग्स की ओर से। और आज भी दिखाऊंगी आप लोगों को कि हम स्कूल में किस तरह से चिल्ड्रंस डे मनाएंगे। तो स्टे ट्यून्ड व्यूअर्स। हेलो, ये है हमारा स्कूल का ऑडिटोरियम। सब बच्चे भरे हुए हैं। हैप्पी चिल्ड्रंस डे। आज के हमारा जो चेयरमैन है चौ सिहाना मानकर, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि जो चिल्ड्रंस डे होता है उसमें जो चेयरमैन होता है वो स्टूडेंट से ही होता है। चेयरमैन पहले पहले चलो। बुझा दो पहले। हाँ बस।
children, learned teachers, and my dear friends. Today, as we have gathered here on the occasion of Children's Day, which is marked as the birth anniversary of India's first Prime Minister after independence, Pandit Jawaharlal Nehru, it is an absolute pleasure to address you all. It is a day when we come together to celebrate the spirit of childhood, innocence, and the boundless potential that resides within each one of us. Children's Day is a day that not only honors Chacha Nehru's love and affection for children, but also symbolizes the significance of nurturing, educating, and empowering the young minds of our nation. In today's rapidly changing world, the power of knowledge and education is unparalleled. We, the children, are fortunate to have this gift empowers us to dream, to think critically, and to make choices. Every child is born with a unique set of talents, and it is our responsibility to discover and nurture those talents within ourselves. In our pursuit of greatness, let us remember that success is not measured solely by personal achievements, but by the positive impact we have on the lives of other children. Children are the architects of tomorrow. Our dreams, our aspirations, and our actions will shape the world we live in. There was a time when mothers teach on Children's Day. Children's Day is celebrated every year on 14th November since 1954. This day is also called Bal Divas. The day has been chosen in the loving memory of the first Prime Minister of India, Pandit Jawaharlal Nehru, who was very fond of children. It was on Children's Day, where all can revisit the child in them and celebrate their childlike qualities and remember the importance of keeping them intact. A very special occasion, that is children. It is a time for us to recognize and honor the beautiful soul that illuminate our lives by their innocence, curiosity, and boundless potential. It is a day where we pay tribute the future generation, acknowledgement the importance that they have for serving the world. इसी समय के अंदर में आपको अपने फ्यूचर के लिए तैयार करना होता है। इस बात को हमेशा याद रखिए। और इंसानी बच्चा इस संसार को चलाने वाला, इस संसार बहुत सारे जीव जंतु हैं, जो इस संसार में छोटे छोटे जीव हैं, बड़े बड़े जानवर हैं, और उसी में से हम इंसान भी हैं। हम इंसान इस संसार को चलाने वाला व्यक्ति है। इस संसार में किसके कौन चलाता है इसको, हम इंसान। और इसी इंसान का जो बच्चा है वो बड़ा होने के लिए सबसे ज्यादा समय लगता है। मुर्गी का जो बच्चा है चूजा है निकलते ही अपना दाना खाने लगता है। जो बिल्ली का बच्चा है वो अपना से चल फिर सकता है, थोड़ा दिन लेगा, लेकिन इंसानी बच्चा आप सोच के देखिए, आप अपने पैरों पर जब तक खड़ा होगा जब आप 20 हो जाएंगे, कितने साल से ज्यादा, 20 से ज्यादा होने के बाद ही आप अपने पैरों पर खड़े हो जाते हैं। तो आप सोचिए कि आपका जो पेरेंट्स है आपको बड़ा करने के लिए कितना समय लगता है। और आज के बच्चे, मैं बड़े दुख के साथ कहना चाहूंगी कि आज के जो बच्चे हैं अपने जीवन को इतना इम्पोर्टेंस नहीं देता है, जबकि आपका जो जीवन है वो सिर्फ आपका जीवन नहीं है, आपके साथ जुड़ा हुआ हर एक संबंधी, पिता से लेके माता से लेके भाई बहन से लेके मामा मामी चाचा चाची बुआ मौसा मौसी सभी आपके जीवन में इन्वॉल्व है। और आपका जीवन जितना आपके लिए वैल्यूएबल है उतना ही वैल्यूएबल आपके रिलेटिव्स, आपके मम्मी पापा के लिए, ये बात हमेशा याद रखिएगा। और दूसरी बात, जब आप छोटे बच्चे होते हैं तो आप इमेच्योर होते हैं, आप एडल्ट नहीं होते हैं, तो आपको हर चीज को सोचने का, सही तरीके से सोचने के लिए आपका पास शक्ति नहीं होता है। ये अलग केस है कि कुछ कुछ बच्चे बहुत ज्यादा कम उम्र में ही मैच्योर हो जाते हैं, लेकिन अधिकतर बच्चे वो इमेच्योर होते हैं। तो मैं कहना चाहूंगी आप लोगों को कि जब आप बच्चे हैं, जब तक कि आप 18 साल के नहीं हो जाते हैं, अपना डिसीजन अपने से नहीं ले पाते हैं, आप टीचर्स की बात मानिए, अपने पेरेंट्स की बात मानिए, क्योंकि आपको आपका टीचर, आपको आपका पेरेंट्स कभी भी गलत रास्ता दिखाएगा नहीं।
इसीलिए हमेशा बड़ों की बातें सुनिए, आप उसको सुन के चलते रहेंगे तो अवश्य। बहुत ही पुराना मूवी है रोटी कपड़ा और ये तीन चीज इसके लिए आवश्यक है, ये दुनिया में सरवाइव करने के लिए, रोटी कपड़ा और मकान। लेकिन आज के इस बदलते जीवन में रोटी कपड़ा मकान और टेक्नोलॉजी एजुकेशन और बहुत सारे हमारे बच्चों के दिमाग में ये गलत फहमी है कि हम पढ़ाई लिखाई क्यों करते हैं, पढ़ाई लिखाई हम गवर्नमेंट सर्विस मिलने के लिए करते हैं। जी नहीं, आप बिल्कुल गलत हो। हम पढ़ाई लिखाई इसलिए करते हैं अपने आप को सक्षम बनाने के लिए। जवाहरलाल नेहरू, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, पंडित जवाहरलाल नेहरू शेयर ए वेरी क्लोज रिलेशनशिप विद द चिल्ड्रन ऑफ एंड ऑल्सो आवर स्टूडेंट्स वी गॉट मिस अभिजी बागरा एंड मिस अदिति नाथ। आई वुड ऑल्सो लाइक टू थैंक्स ऑल द डांस पार्टी परफॉर्म ब्यूटीफुल डांस पार्टी परफॉर्म बाय। और आज हो रहा है खीर स्पेशल बच्चों के लिए। चलो निकलते रहो, खाते रहो, निकलते रहो। तो ये था आज का हमारा चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेशन दिवस। आपको आज का वीडियो कैसा लगा? ये मेरे स्टाफ की तरफ से चिल्ड्रंस डे। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पर, टिल देन स्टे हेल्दी पीपल, बाय बाय। Thank you.